देखो, एक डेविल है तो एक एंजल, और दोनों को एक कॉटन कैंडी दिया जाता है। तो ये लड़की एक कॉटन कैंडी उठा लेती है और जैसे पिघलाती है तो इसके अंदर कुछ नहीं निकलता है, जिससे बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है। और ये लड़का जब पिघलाता है तो इसके अंदर से ढेर सारे पॉप रॉक्स निकलते हैं, जिन्हें देखकर तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। और सेकंड राउंड स्टार्ट हो जाता है तो ये फिर से अपना कैंडी ले लेती है और ये अपना कैंडी, और जैसे ही पिघलाती है तो लड़की फिर से कुछ नहीं पाती है। क्या लड़के के कैंडी से कुछ निकलेगा? ये देखने से पहले एक तरफ आपकी माँ डूब रही है और एक तरफ 1 लाख रुपए, तो आप किसे बचाओगे? मेरी तरह माँ को बचाने वाले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और कमेंट बॉक्स में आई लव मॉम जरूर लिख देंगे। देखो, लड़का फिर से कैंडी पिघलाता तो फिर से पॉप रॉक्स निकलते हैं। ये लड़का इसे खाने जा रहा होता है, लेकिन तभी ये लड़की इसको छीन लेती है और छीन कर खुद खाती है और एक ही बार में ज्यादा खा लेती है, जिसकी वजह से ये होता है।